में ना नेस्टिंग वगैरह लगा दी। मैं कहा चलो एक आपको दिखा देते हैं। ये जो ऊपर है ना ये नेस्टिंग रखी है, मैंने गोल करके रखी है इसको, और जो नीचे है ना लकड़ी का बरूदा है। अच्छा जी, मैंने चारों बॉक्स जो है ना सारे साफ कर दिए अच्छी तरीके से। अंदर पाउडर वगैरह मैंने भी छिड़क दिया अंदर ही, थोड़ा सा छिड़का मैंने पाउडर ना। ये बॉक्स साफ हो गए जी यार। मैं अभी अल्लाह से देखे जी चारों खानों में मैंने बॉक्स लगा दिए हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं, देख रहे हैं ना आप लोग। और ये मैं झाड़ू भी लेके आ गई जी, सफाई वगैरह। ये वाला पेड़ हमारे पास ये देखें जी, ये भी ना बहुत ही प्यारा सा है, मुझे बहुत पसंद है ये पेड़। हमारा आ जाता है ये वाला पेड़, देखें ना माशाल्लाह, लाजमी बोलना यार। ये आप देख रहे हैं पेड़ कितना प्यारा पेड़ है माशाल्लाह से हमारा। शोर भी जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वीवा जी, आप देख रहे हो जी पिंडी बड़ी यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक हो गए जी, खैर खैरियत से हो गए। जो चैनल पे न्यू है वो जल्दी से चैनल को करते सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को प्रयास किया करो ताकि नई नई वीडियो आप लोगों को भाई इसी तरह सबसे पहले पहुंचे। मैं अभी तोतों के रूम में हूँ जी। सबसे पहले आप लोगों को मिलाता हूँ जी अपने इस वाले पैरट से। ये देखें जी, इसको पता है कैमरा ऑन हुआ, सामने ही आके बैठ गया। तो मिट्टू ये देखे जी, मुझे सर डर लगता है काट ही ना लेना, पता भी नहीं होता इसका। मिट्टू बड़ा प्यारा तोता माशाल्लाह से। कि इसकी फीमेल है वो उधर ही बैठी होती है, हम लोगों को पता ही है। देखे बड़ा प्यारा मिट्टू हमारा, मारते नहीं है बुरी बात। ये वाला हमारा मिट्टू आ गया जी, इनकी सफाई वगैरह भी करनी है मैंने। और ये आ गया ऑस्ट्रेलियन पैरट, ये देखे माशाल्लाह से दोनों बैठे हुए इजीली सुकून से बैठे हुए, देख रहे हैं आप लोग। इनकी हांडी वगैरह भी मैंने लगाई हुई है, बस इधर अंधेरा रहता है यार। इसका मैं करता हूँ कुछ ना कुछ बंदोबस्त। आपको मैं हर लोग में कहता हूँ इनका करना है मैंने। मेरे पास जो है ना टाइम बिल्कुल भी नहीं है। इसके बाद हम आ जाते हैं जी ज़ेबरा फिंच के पास। ये देखे जी माशाल्लाह से ये भी बाहर ही बैठे हुए हैं। इनका भी पता कोई नहीं इन्होंने अंडे दिए हैं कि नहीं दिए, मैंने चेक तो किया नहीं है। दोनों इस टाइम बाहर बैठे हुए, मेल भी बाहर है फीमेल भी बाहर ही है। तो इधर डंडे पे बैठे हुए ना स्टिक पे, ये फीमेल है, वो जो ऊपर कोने में है ना वो मेल है। ये दोनों ना इस टाइम बाहर ही हैं। और ये तो मेरे पास सिंगल ही पीस है, इसका तो पैर ही नहीं है। सिंगल ही पीस है जावा, इसका भी इंशाल्लाह पैर बना देंगे, टेंशन नहीं लेनी। आपका भी ना मैं साथी लेके आ जाऊंगा जिसके साथ आप अपनी ज़िंदगी गुजार सको इजीली। अकेले हो मुझे पता आप उदास हो गए, कोई टेंशन नहीं, मैं ले आऊँगा। नीचे आ जाते हैं जी, ये हमारे अल्बाइनो है। ये देखें कितने प्यारे सी हैं माशाल्लाह से, कितने क्यूट हैं यार। इसका गड़बड़ है मुझे जहाँ तक लग रहा है ना, इसके ये देखे सुराख की चीज़ की ये जख्म है, पता नहीं क्या। ये इन्होंने मारा था ना जब से इनकी लड़ाई हुई है, ये इन्होंने मारा। ये हमारे साथ आ जाते हैं जी, ये भी बड़ा प्यारा पैर है माशाल्लाह से। ये इन्होंने ना इसको मारा, बहुत तेज़ हो रहे हैं ये भी मारा, बहुत अच्छा सा पेड़ है। के वाला पेड़ हमारे पास ये देखें जी, ये भी ना बहुत ही प्यारा सा है, मुझे बहुत पसंद है ये पेड़ भी। ये देखें जी, ये भी उसी जगह पे ना हुआ हुआ, देख रहे आप लोग, उसी जगह पे ये बैठा रहता है जी, ना इधर जाता है ना उधर जाता है जब भी मैं कैमरा ऑन करता हूँ। इसके साथ हमारा आ जाता है ये वाला पेड़, देखें ना माशाल्लाह, लाजमी बोलना यार। ये आप देख रहे हैं पेड़ कितना प्यारा पेड़ है माशाल्लाह से हमारा। शोर मचा रहे हैं, आज तुम भी उधर बैठ गए हैं जाके, स्टिक पे नहीं बैठे हुए। आप लोग को भी पता लग गया मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप भी बैठ के जाके आप भी बहुत ज़्यादा गंदे हो गए हो, है ना मिट्टू, आप भी बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हो। आपकी तारीफ करता था मगर आप बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हो। जो मेरा मेन काम है ना वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये देखें ये बॉक्स है, आपको भी पता है जी सीज़न स्टार्ट हुआ हुआ, मौसम भी काफ़ी तब्दील हो गया, ठंडा ठंडा मौसम हो गया। मैं कहा चलो जी आज ना इनके बॉक्स वगैरह लगा देते हैं पैरट के। 3 बॉक्स यहाँ पे आ गए जी, 1 बॉक्स इधर है, ये 2 पैर मेरे इधर है नीचे, 2 पैर इधर है, चारों तरफ ना ये बॉक्स लग जाएगा। बॉक्स लगा के ना फिर मैं और एक चीज़ और लेके आऊँ, ये नेस्टिंग आ गई है, ये मैं नेस्टिंग भी लगाऊंगा। और ये मैं लकड़ी का बरूदा भी लेके आऊँ। ये देखें अब ये इसके अंदर डालेंगे लकड़ी का बरूदा भी, और वो नेस्टिंग भी करेंगे। फिर लगाएंगे तोतों के बॉक्स। मैं ये पहले कर लेता हूँ, तोतों के बॉक्स निकाल के सफाई वगैरह करके अच्छे तरीके से इनकी सफाई करके ना नेस्टिंग करेंगे। फिर वो बरूदा डालूंगा लकड़ी का, फिर इनके एडजस्ट कर देंगे केजों के अंदर। अच्छा जी, मैंने चारों बॉक्स जो है ना सारे साफ कर दिए अच्छे तरीके से। अंदर पाउडर वगैरह मैंने भी छिड़क दिया अंदर ही, थोड़ा सा छिड़का मैंने पाउडर ना। ये बॉक्स साफ हो गए जी यार। मैं अभी ये बॉक्स लगाने का सोच ही रहा था, यहाँ लगा रहा था मगर ये लाइट अड़ रही है, ये वाली और ये वाली। इस लाइट को ना थोड़ा इधर करके लगाएंगे कोने में, क्या उस कोने में ले जाएंगे इस लाइट को।
दोनों ना ये एक ही लाइट लगी हुई है दोनों केजों में, उस कोने में रख लूँगा। इसको थोड़ा ना नीचे करके लगाऊंगा, देखूंगा जैसे एडजस्ट होएगी ना वैसे ही लगा दूंगा इसको। लाइट का भी बंदोबस्त करते हैं। बॉक्स रेडी हो गया, बस इसके अंदर डालने मैंने नेस्टिंग करनी है और क्या कहते हैं उसको, बरूदा वगैरह डालना, बस बाकी सारा काम हमारा ओके है भाई। ये करता हूँ मैं इसका बंदोबस्त, फिर बॉक्स लगाते हैं। अच्छा जी, मैंने सारे बॉक्सों में ना नेस्टिंग वगैरह लगा दी। मैं कहा चलो एक आपको दिखा देते हैं। ये जो ऊपर है ना, ये नेस्टिंग रखी है मैंने, गोल करके रखी है इसको। और जो नीचे है ना लकड़ी का बरूदा है, नीचे लकड़ी का बरूदा बिछाया मैंने, ऊपर जो है ना मैंने ये नेस्टिंग बिछाई है। देखिए इस तरह की ना आप लोगों ने भी इस तरह ही बिछानी है नेस्टिंग। और पाउडर तो मैंने पहले से छिड़का हुआ था, अब इसको लगाते हैं केजों के अंदर। चारों तैयार हो गए इस टाइम पे। चला से देखे जी, चारों खानों में मैंने बॉक्स लगा दिए हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं, देख रहे हैं ना आप लोग। और ये मैं झाड़ू भी लेके आ गया हूँ जी, इधर सफाई वगैरह भी करनी है। गंद देखें जी कितना हो गया, ये बॉक्स लगाने में कितना ज़्यादा गंद हो गया। अभी इसकी सफाई करनी है, इनका दाना भी चेंज करना, दाना भी बिल्कुल ना एंड हुआ हुआ है, सारों का ना इस टाइम एंड हुआ है, उसका भी ख़त्म हुआ है, उसका भी थोड़ा सा रह गया, बस दाना चेंज करेंगे। यार बॉक्स देखें कितने प्यारे लग रहे हैं, मुझे तो बहुत पसंद आया। अभी मुझे तकरीबन 10 मिनट हुआ बॉक्स लगाया हुआ। देखे जी अपने अपने बॉक्स जब माल रहे हैं, बॉक्स के अंदर जाने लगे हैं। वो देखे वो फीमेल भी चिपकी हुई है इसके अंदर, और ये नीचे वाली जो फीमेल है ना ये भी अंदर जा रही थी, चेक कर रही थी अपने बॉक्स को ना। और वो जो पीछे ये देखें नीचे वाली देखें आप जा रही है ना, ये जा कर चेक कर रही है। इन्होंने अपने अपने बॉक्स मार लेने हैं थोड़ी टाइम तक। ये देखें जी तकरीबन इनको 2-3 दिन लगेंगे, इन्होंने बॉक्स ना अपने मार लेने हैं। जिस तरह ये जा रहे हैं ना, ये ना सुबह तक ये सेट हो जाएंगे जहाँ तक मेरा अंदाजा है। ये देखें अभी ये ना, अभी ये बैठे हुए कोने में, जब मैं बाहर जाऊँगा ना ये फिर जाएंगे इसके अंदर बॉक्स में। बॉक्स तो मैंने लगा दिया जी। वो देखें वो मेल भी पता नहीं मेल है फीमेल है, वो स्टिक पे बैठी हुई है। और अब मुझे उम्मीद है ये जल्दी जल्दी से अंडे देंगे इसके अंदर, अंडे दें ताकि बच्चे शच्चे निकले। मज़ा है ना हमारे जो सेटअप है ना, इधर रौनक हो जाए। मुझे उम्मीद है यहाँ पे ना ब्रीड अच्छे से करेंगे। और मैं ना बेचैन हो रहा हूँ ताकि जल्दी से अंडे दे दें और बच्चे निकले, बड़े प्यारे लगेंगे, फिर सारे हो जाएंगे ना हमारे पास तो होते हैं माशाल्लाह से। वो देखें अरे जोड़े बना बना के बैठे हुए, वो भी कोने में बैठा हुआ, ऊपर भी दोनों बैठे हुए हैं। नीचे वाले देखो अल्बाइनो को, ये भी सुकून से इस टाइम बैठे हुए हैं। और ये हमारा ये तोता, इसको ये हमेशा भूखे ही रहता है, इसको खाने को जितना मर्जी दे दो ये भूखे ही रहता है। इनका मुझे अभी पक्का पता नहीं इन्होंने जोड़ा लगाया है कि नहीं लगाया ना, मैं इनको चेक करता हूँ। अभी तोतों के रूम में होने ये अलग-अलग हो जाते हैं, वो फीमेल उधर ही बैठी रहती है, मेल तो मेरे पास आके बैठ जाता है, इसलिए पता नहीं लगता। जब मैं बाहर जाता हूँ तो इकट्ठे बैठे रहते हैं। इनका ये पक्का भी नहीं पता ना जोड़ा लगा है कि नहीं लगा। इंसान को पता है ना, फिर बंदा ना बॉक्स वगैरह लगा देता। अभी मुझे इनका नहीं पता, कुछ नहीं पता लग जाएगा, जल्दी पता लगेगा ना, मैं फिर इनका भी ना बॉक्स वगैरह लगा दूंगा। थोड़ी मुश्किल होएगी, बस इनका भी लगा दूंगा। वो देखिए अंदर जा रहा है मेल अंदर जाने की कर रहा है, देख लो। ये मुझे लग रहा है हफ्ते के अंदर अंदर ना ये अंडर डाल देंगे। पहले ही अपनी सेटिंग बनाएंगे सारे, फिर इसके बाद अंडर डाल देंगे। वो देखें फीमेल चली गई अंदर, अब अपनी सेटिंग बनाने गया, मेल भी उसके पीछे पीछे अंदर चला गया। वीडियो को एंड करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छी लगी तो जल्दी से चैनल को कर दे सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को प्रेस किया करो ताकि नई नई वीडियो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।